हाय फ्रेंड्स, ए शॉर्ट हेल्थ वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे लीवोकफ टेबलेट के बारे में। और ये टेबलेट है बहुत ही बढ़िया, खांसी में आराम देती है। खांसी, जुकाम, बुखार, सर दर्द, इसमें बहुत ही बढ़िया इसका रिजल्ट आता है। दोस्तों जिन लोगों को खांसी, जुकाम, बुखार है वो लोग इसका यूज कर सकते हैं अपने डॉक्टर की सलाह से। बिना डॉक्टर की सलाह से दोस्तों कोई भी दवाई का प्रयोग ना करें दोस्तों। और इसको लेबोरेट कंपनी बनाती है और मार्केट प्राइस है दोस्तों 28 रुपये। हर जगह आसानी से मिल जाती है दोस्तों। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों। और वीडियो अच्छे लगे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें दोस्तों। धन्यवाद।